हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू स्टडी इंडिया। और यूके ट्रिपल एस सी ने फाइनली जो अभी कनिष्क, ठीक है, जूनियर असिस्टेंट की जो 746 प्लस पोस्ट पर रिजल्ट निकाला था, ठीक है, उसकी जो है टाइपिंग का टेस्ट उन्होंने डेट निर्धारित कर दी है। ठीक है, निर्धारित जो है अधिसूचना, इस पर हम बात करेंगे। ठीक है, चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, तो देखेंगे, हम पढ़ते हैं। 11 मई 2022 का ये व्यक्ति या अधिसूचना है। देखिए, यूके ट्रिपल एस सी के द्वारा पद नाम कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर और कनिष्ठ सहायक सह कंप्यूटर ऑपरेटर, टंकंग टाइपिस्ट कर संग्रहकर्ता, अमीन ऑब्लिक भूमि व्याप्ति निरीक्षक, सर्वे लेखपाल, रिकॉर्ड कीपर, पेशिकार, टेलीफोन ऑपरेटर स्वागती की जो लिखित प्रतियोगी परीक्षा दिनांक 31 अक्टूबर 2021 को 2 पालियों में आयोजित की गई थी। ठीक है, और उक्त लिखित परीक्षा के आधार पर उपरोक्त विज्ञापन में ऐसे पद जिनमें टंकण की अनिवार्यता है, ठीक है, जिसमें टाइपिंग टेस्ट है, ऐसे इसमें बहुत सारे पद हैं। तो इसी के दृष्टिगत टंकण परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थियों की औपबंधिक श्रेष्ठता सूची आयोग की विज्ञप्ति संख्या 40 दिनांक 29 अप्रैल 2022 द्वारा आयोग की वेबसाइट पर प्रकाशित की जा चुकी है। ठीक है, अतः टंकण परीक्षा हेतु जारी औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में सम्मिलित समस्त अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि निम्न विवरणानुसार संबंधित अभ्यर्थियों की टंकण परीक्षा यानी टाइपिंग टेस्ट आयोजित की जाएगी। तो आप यहाँ पर लिखा है पद नाम, जिसमें कनिष्ठ सहायक डाटा एंट्री ऑपरेटर और रिकॉर्ड कीपर और पेशिकार, ये 4 जो पद नाम हैं, इनकी टाइपिंग टेस्ट होनी है। और जो देखिए, लिखित परीक्षा की डेट भी इसमें दी गई है, लेकिन जो टंकण परीक्षा की निर्धारित तिथि है अभी, ठीक है, टाइपिंग टेस्ट की, वो है 30 मई 2022 से 1 जून 2022 तक। ठीक है, तो 30 से 1 जून, ठीक है, 30 मई से 1 जून में आपकी टाइपिंग टेस्ट होनी है। और जो वेन्यू स्थान है वो है सिद्धार्थ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट कंपनियर IT पार्क, दोबाची सहस्त्रधारा रोड, देहरादून। ठीक है, उत्तराखंड। तो ये आपका जो है प्लेस है, यहाँ टाइपिंग टेस्ट होगा आपका। और डेट आपको क्लियर यहाँ मेंशन कर दी है, देखिए। ठीक है, तो 30, 31 और 1, 30, 31 और 1, ये 3 दिन में टाइपिंग कंप्लीट हो जाएगी। और टंकण परीक्षा में सम्मिलित समस्त अभ्यर्थियों के टंकण जो परीक्षा हेतु जो एडमिट कार्ड है वो आयोग की वेबसाइट में मिलेंगे। कब से? 23 मई से प्रसारित किए जाएंगे। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। बहुत जल्दी ही आयोग ने टाइपिंग की डेट निर्धारित कर दी है, तो आप बिल्कुल समय अपना नष्ट ना करें। ठीक है, ऑल द बेस्ट है आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए। आप अपना कंटिन्यूसली अपना प्रयास जारी रखें। ठीक है, सफलता ज़रूर मिलेगी। तो ये है डेट 30 मई से 1 जून, और सिद्धार्थ ग्रुप ऑफ इंस्टीट्यूट कंप्यूटर लैब में आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो ये थी एक न्यूज़। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। धन्यवाद।